पॉइंट की चुरा ली। फाइनली पॉइंट की हमारे हाथ में आ गई। हम क्या करें? ब्लैक शैडोज हमसे माइंड की भी ले गए। सच कहूँ तो वो इसको बुरे कामों में यूज करेंगे। हम ये नहीं होने देंगे, चाहे जो हो जाए। हमें उसे वापस लाना होगा। हाँ? एवरीवन, चिंता मत करो और मेरे पीछे आओ। कम ऑन। वाओ! चलो उन्हें इसमें फॉलो करें। सब रेडी है? क्या हम चले? हाँ, जल्दी। एवरीवन, ये थोड़ा हाई स्पीड और डेंजरस हो सकता है, तो सभी सीट बेल्ट कस के बांधें। हाँ, हमने लगा ली। अब प्लीज जल्दी चलो। ओके, तो फिर चलते हैं। रुको प्लीज। उन्हें नहीं पता कि उनके साथ क्या होने वाला है। अब मैं तुम्हें डेविल स्पीड दिखाती हूँ। वॉच कार फैंस के लिए अल्टीमेट ड्रीम फेस्टिवल हीरोज कप वॉच कार बैटल लीग में आप सबका स्वागत है। और अब बस शुरू ही होने वाला है हीरोज कप वॉच कार बैटल लीग। यहाँ दुनिया के सबसे बड़े मैचेस होते हैं और अब मिलते हैं आज के प्लेयर्स और वॉच कार से। एक अकेला नील को टक्कर देने वाला पिछले सीजन का सेमीफाइनलिस्ट सैम और उसकी वॉच कार एवन। Battle mode on. और अमेजिंग सुपरस्टार सोफी और उनकी वॉच कार लूसिया। बैटल मोड ऑन। सोफी तो काफी पॉपुलर है। उसके कितने फैंस हैं? इतना आसान नहीं होगा वीर। उम्मीद है वो बढ़ते रहते फ्रीक्वेंसी ढूंढने, नहीं तो। चिंता मत करो गाइस, कुछ भी हो जाए सैम ही जीतेगा। नहीं तो सोफी उसे बैलन समझ के बजाती रहेगी और ये अच्छा नहीं होगा। ये कभी नहीं हो सकता। सोफी एक सुपरस्टार है, पर साथ ही उसकी वॉच कार की स्किल्स भी कमाल है। देखने में मजा आने वाला है। मैं उसका सबसे बड़ा फैन हूँ। मैं आज डेफिनेटली सोफी की ही साइड हूँ। I love you, Sophie. Oh God, it's Sophie and Lucia. Let's go, girls. और अब एवन और लूसिया की एबिलिटीज का डेटा देख लेते हैं। खूबसूरती के साथ साथ उसके पास जबरदस्त स्ट्राइकिंग पावर है लूसिया। लेकिन क्या उसका अटैक हाई रैंकिंग वॉच कार एवन पर काम करेगा? लड़की हो इसलिए मैं पीछे नहीं हटूंगा। हारने के लिए तैयार हो जाओ। सैम, मैं तुम्हें हराने वाली हूँ। इस तरह तुम मेरे हो जाओगे। मैं ये मैच नहीं हार सकता। मैं ऐसा कभी नहीं होने दूंगा।
शुरू करें। स्टील कैनन्स फायर। डॉज करने का कोई फायदा नहीं। माइक्रो मिसाइल फायर। ओह गॉड, तो ये ऐसे खेलेगा। ब्लिंक ब्लिंक वॉल्कैन फायर। ऐसा अटैक काम नहीं करेगा। ब्लिंक ब्लिंक वॉल्कैन रोलिंग अटैक। क्या शानदार मैच है। रोलिंग अटैक के साथ लूसिया लीड कर रही है। जीत करीब है। बहुत अच्छे, ऐसे ही खेलो सोफी। इस तरह तो डेफिनेटली तुम जेज मोटर वॉच कार्स की नेक्स्ट मॉडल बन जाओगी। वाओ, ये इनक्रेडिबल है। वो बहुत स्ट्रॉन्ग है। अब सैम सोफी का हो जाएगा। ओह, आई एम सॉरी सैम। अब तुम्हें सोफी के साथ बाहर सिर्फ मेरी वजह से जाना पड़ेगा। हाँ सैम, अपना टाइम वेस्ट मत करो। तुम वैसे भी मेरे हो। मैं इस तरह से हार नहीं मानूंगा। तुम गुस्से में भी कितने हैंडसम लगते हो। तो लूसिया, उसे खत्म कर दो। वापस अटैक करो। इवान स्टील कैनन फायर। रोलिंग अटैक की आर्टिलरी टूट चुकी है। दोनों प्लेयर्स एक दूसरे पर अटैक कर चुके हैं। मैच जोरों पर है। इट्स इवान वर्सेस लूसिया। बहुत अच्छे सैम, ये एवन तुम कमाल हो। ये अटैक भी बुरा नहीं था सैम। बिल्कुल वीर, वो पहले भी चैम था। ये तो उसके लिए कुछ भी नहीं। सैम, मैं तुम्हें एक बार में खत्म कर दूंगी। अल्ट्रासोनिक वेव फायर। इवान, इवान तुम्हें उठना होगा। वो तो हिल नहीं पा रहा। ये तो लूसिया का सुपरसोनिक अटैक है। उसने आखिरकार इसे यूज कर लिया। ये सुपरसोनिक अटैक उम्मीद से दुगना निकला। ऐसी पावर के सामने सैम का टेक पाना मुश्किल है। सैम, इवान, बस थोड़ी देर और। तुम किसका इंतजार कर रहे हो? उसकी फ्रीक्वेंसी ढूंढो। इस तरह तो ये 1 मिनट भी नहीं टिक पाएगा। मैच खत्म हो जाएगा। हम गए काम से। मुझे उस फ्रीक्वेंसी को ढूंढना ही होगा। अब ये ओवर हो चुका है। सैम, अब तुम मेरे हो जाओगे। मिल गया। रेजोनेंस वेव फायर। बहुत हो गया। सैम, इस बार मैं तुम्हें खत्म कर दूंगी। सोफी का आखिरी मूव। उसने अपना पावर पॉइंट निकाल लिया है। अगर तुम अपना
सिर्फ से ही जीता है। वो हार गई, मॉडलिंग कॉन्ट्रैक्ट भी गया। सैम, सब लोग मुझे बहुत अच्छे से ट्रीट करते थे क्योंकि मैं एक स्टार हूँ। पर तुमने ऑर्डिनरी गर्ल की जैसे ट्रीट किया, इसलिए तुम मुझे इतने पसंद आए थे। पता है, वो झूठ नहीं था, सच था, कसम से। तो क्या क्या तुम सब अपने तरीके से करवाना चाहती हो?